सर आपका नाम क्या है? मेरा नाम है सुधीर कुमार है। सर आपकी क्या प्रॉब्लम आ रही थी? मेरा प्रॉब्लम है चेस्ट कंजेशन और बहुत जल्दी जुकाम वगैरह पकड़ता है, खांसी वगैरह पकड़ता है। ओके, तो अब आपको कितना आराम लग रहा है सर? मुझे तो बहुत अच्छी आराम मिली थी। काफ़ी मैं लगभग 5 to 6 ईयर से इस चीज़ का मैं प्रॉब्लम चल रही थी। मुझे एक्चुअली फेसबुक की तरफ से मुझे पता चला ऐसे डॉक्टर को कंसल्ट करने के लिए। तो फिर मैं यहाँ पे आया था। विदिन 3 to 4 डेज मुझे रिलीफ मिलने लग गया था। उसके बाद फिर आया था मैं 1 वीक के बाद दिखाने के लिए। फिर डॉक्टर ने बोला था चलो ठीक है बढ़िया है, तो फिर ये 21 डेज कंटिन्यू कर लेना। फिर 21 डेज कंटिन्यू किया था, फिर आया था। मतलब बहुत ही ज़्यादा आराम मिला था। तो और मैंने मेरा फ्रेंड्स को भी सजेस्ट किया था यहाँ पर। ओके, थैंक यू सो मच सर।